हेलो फ्रेंड, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ओ जनरल इन्वर्टर एसी का बोर्ड हमारे पास आया है रिपेयरिंग के लिए। अभी हम इसके रिपेयर कर रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं वायरिंग हमने डन कर दी है और पीसीबी अभी दोनों लगभग ओके हो गई है, ऑन हो गई है। और अब इसे कंप्रेसर पे लगाकर हम चेक करेंगे। अगर आप भी अपनी एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन या किसी की पीसीबी रिपेयरिंग कराना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और अगर आप भी एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एलसीडी, एलईडी टीवी या इसके अलावा जो भी अदर कोर्स है टेक्निकल, अगर वो करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉल करके कोर्स से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं।